इलामा इकबाल एक्सप्रेस कोट लखपत स्टेशन पे खड़ी है। इलामा इकबाल एक्सप्रेस 10 डाउन जो लाहौर से सीधा कराची जा रही है, सॉरी सियालकोट से सीधा कराची जा रही है। अभी ये कोट लखपत स्टेशन पे रुकी थी और यहाँ से अब ये गुजर कर क्रॉस कर रही है और सीधा यहाँ से कराची की तरफ भाग जाएगी। तो ये इसका एक खूबसूरत मंजर नज़र आ रहा है हमें। ये भी दूसरी लाइन पे टर्न आउट कर जाएगी क्योंकि ये वाली लाइन तो ख़राब है। हाँ, इसकी आवाज़ बड़ी खूबसूरत है जी।